व्हाट्स अप गाइस, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग सब? तो आज एक नई स्टोरी के साथ दिन स्टार्ट किया जाता है। आज की जो स्टोरी है बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। वो इंटरेस्टिंग स्टोरी ऐसी है कि पिछले हफ्ते जो है मेरा बेटा जो है दानिश, उसका एक एक्सीडेंट हो गया था और बड़ा ख़तरनाक एक्सीडेंट हुआ है, जिसकी वजह से उसकी जो गाड़ी थी वो पूरी टोटल हो गई, जंक हो गई, ख़त्म हो गई। तो वो गाड़ी हो गई ज़ाया। ठीक है, तो वो गाड़ी हमने ली थी तकरीबन $8,000 की, जो ख़त्म हो गई। पर उसमें अच्छी न्यूज़ सिर्फ मुझे ये लगी कि वो ख़ुद बिल्कुल ही सही है, फ़ाइन। छोटा सा उसकी नी पे हल्का सा ब्रूज आया है, पर ऊपर वाले ने करम किया। सो मेन थिंग इज़ वो ठीक है। गाड़ी शाड़ी तो आने जाने वाली चीज़ है, ठीक है। तो खैर वो हफ़्ता हो गया, मैं काफ़ी बिज़ी था अपना वर्क शेड्यूल में, ऑल दैट, कि अब हमें फ़ौरन गाड़ी चाहिए। या तो मैं अपनी जो सिविक है वो मैं उसको दे दूं और अपने लिए कोई दूसरी गाड़ी पकड़ूं। अब मैं गाड़ी ढूंढने के लिए आज निकल रहे हैं हम दोनों। प्लान है गाड़ी की हंट के लिए, तो गाड़ी को हम ढूंढने निकल रहे हैं। अब पता नहीं पुरानी गाड़ी लूँगा, नया मॉडल लूँगा, ब्रांड न्यू लूँगा, कौन सी गाड़ी लूँगा, कुछ नहीं पता। हाँ, मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं पूरे हफ्ते लगाऊं गाड़ी शॉप करने के लिए। जितना मैंने ऑनलाइन से सर्च करना था वो मैंने इन्फॉर्मेशन ले ली है। 4 से 5 शोरूम जाऊंगा। जो गाड़ी पसंद आएगी, दिल को भाएगी, रोकड़ा पैसा पूसा सही होगा, तो वो मैं आज ही फाइनलाइज़ कर दूंगा। कि नहीं करूंगा कुछ नहीं पता, पर आई विल ट्राई माई बेस्ट। तो आज ही इसको मैं फाइनलाइज़ करूँ, ठीक है। तो साथ में रहो, दानिश भी साथ होगा। गाड़ी ढूंढने हम निकल रहे हैं। मैं जो भी थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन मैं दे सकता हूँ मैं दूंगा, फिर एंड में क्या हो उसमें आपको बता दूंगा, ठीक है। तो बंदे रहो, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। आज दोनों निकले हैं, बाप बेटा, गाड़ी की हंट के लिए। निकला हूँ मैं आज, और अभी तक हाफ पार्ट जो डीलिंग हो रही है वो दानिश कर रहा है आज, और अभी तक जर्नी चालू है। इसलिए गाड़ी यहाँ पर ख़रीदना जो है एक बहुत बड़ा चैलेंज है भाई, इतना इजी नहीं होता है, बहुत बेट एंड स्विच है। बेट एंड स्विच के बारे में आगे जाके मैं आपको बताऊँगा किस तरह ट्रैक करते हैं कस्टमर्स को ये। तो अभी तक तो मिशन कंप्लीट नहीं गया है। 2 डीलर्स पे हम चले गए, होंडा पे गए और किया पे गए। अभी हम सुब्रो डीलर आए जो मेरे पीछे है, ठीक है। तो अभी आगे डील मैं शुरू करूँगा अब करना। तो देखते हैं आज का कंपटीशन कौन जीतता है, बाप के बेटा। मज़े रहो साथ में, और थोड़ी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता रहूँगा। अभी मैं आया हूँ कुछ खाना खाने के लिए। दानिश अंदर बैठा हुआ है, यह है बिरयानी हाउस। कुछ खाना शाना खाते हैं, भूख लग गई है, फिर आगे की जर्नी स्टार्ट करते हैं। अब बताते हैं आपको कौन सी गाड़ी लेने के मूड में है, कि गाड़ी ली है कि नहीं ली है, या अभी भी मिशन चालू है। तो अभी जा रहे हैं हम सुब्रो डीलर यहाँ पर है। दानिश अंदर भाग चुका है, जैसे हम दोनों में भी कंपटीशन हुआ है कि कौन गेट द बेस्ट डील। तो यार देखो, यही है, हर चीज़ को थोड़ी सी इंजॉयमेंट डालनी चाहिए। अभी जैसे मैंने आप दोनों बाप बेटों ने, इज़ अ फन कंपटीशन, तो इसी तरह वो फिर लर्न भी करेगा। सो दैट्स व्हाट इज़ ऑल अबाउट। ये है एक मॉडल, बाहर से अभी मैं देख रहा हूँ, अभी अंदर जा रहा हूँ मैं। देखते हैं भाई कहाँ डील बेटर मिलती है, पर एंजॉय कर रहे हैं हम लोग इस जर्नी को भी, एंड लेट्स सी हाउ इट गोस। यार ये भी अच्छी लग रही है मुझे, इतना पैर। आप लोग बता कलर कैसा है, दिस वन और दिस वन। This color dark gray.
$1,297 in 1970. Wow, impressive. That looks so beautiful. Dark blue, that's nice. Green, hunter green. It's kind of doing better than Lexus. चलो यार यहाँ भी चलते हैं. Go. यार ये Hyundai Elantra 26,000 की है. It's pretty spacious, not bad. तो यार अभी यहाँ पर मैं Hyundai डीलर पे आया हूँ. एक सेल्स पर्सन था. what a arrogant, बड़ा एटीट्यूड था उसको. अभी उसने स्टार्ट किया था, मैंने भाई को वहीं मैंने रोक दिया. मैंने बहुत हो गई साइड पकड़, तो मैंने दूसरा सेल्स पर्सन बुलाया. मैंने बोल दिया कि मुझे से डील नहीं करनी है. तो एटीट्यूड ऐसा दिखा जैसे फ्री में गाड़ी लेने के लिए आए. तो भाई को थोड़ा सा प्लेस पे लेके आया हूँ और मैं तू साइड में हो जा. तो दोबारा जाते हैं, इसलिए मैंने दूसरे इनके मैनेजर को बोला मुझे दूसरा सेल्स रैप दो, तभी मैं आगे जाके डील की बात करूँगा. तो बताता हूँ, इसलिए मैंने चलो तो मैं बता दूँ बाहर आके. अभी याद अंदर घुसते ही जाए, वो थोड़ा सा एटीट्यूड मुझे दे रहा था. Any first responder or anything like तो दानिश, वो कैसा था सेल्स पर्सन? बहुत अच्छा था. बहुत अच्छा था. तो यार खैर, लगता है उसका बहुत बुरा दिन था आज. काफ़ी एटीट्यूड प्रॉब्लम थी उसकी. तो 5 सेकंड ही बात की होगा जो उसका एटीट्यूड था, फिर उसको फारिग करना पड़ा. अब ये दूसरा सेल्स पर्सन हमने बुलाया है, तो जो गाड़ी हमें पसंद आ रही है उसकी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लेते हैं, क्या प्राइस पॉइंट आता है, और देखते हैं क्या होता है. कि यही गाड़ी है कि एक और शोरूम में जाएँ. तो यही है कि आज हंट पे निकले हुए. लेट्स वी ट्राइंग टू गो फॉर द बेस्ट डील. जो बेटर डील होगी वो हम उस पर बात करेंगे. सो इट इज़ व्हाट इट इज़. दानिश तो उसको पंच मारने वाला था भाई, फिर मैं दानिश को पकड़ लिया. दानिश नहीं, छोड़ दो उसको. चलो मिलते हैं. तो यार अब आया हूँ मैं Honda डीलर. तो देखते हैं यहाँ पर कौन सी अच्छी डील मिलती है. आज मैं 4-5 शोरूम और जगह जा चुका हूँ. काफ़ी डील्स नज़र आई हैं अच्छी, पर बड़ा गिमिक है भाई. ये कार बिजनेस इज सो गिमिक. बेट एंड स्विच. पेपर्स में ऑनलाइन पे नंबर्स कुछ और होते हैं, जब आप जाओ तो कुछ और नंबर होता है. सारा ये कारनामे इज़ अ बेट एंड स्विच. दैट्स ऑल आई कैन से. सो एनीवे, Honda इज़ अ स्ट्रॉन्ग कंपनी. मेरे पास Honda काफ़ी रखी हुई है. Honda बड़ी रिलायबल है. सो आई डोंट नो, एट द एंड बेस्ट डील जो होगी वही मैं लूँगा, और लूँगा ब्रांड न्यू. पुरानी नहीं लेनी मेरे को, ब्रांड न्यू भाई. ठीक है. ये दानिश भाई लगे हुए अपने मिशन में. ये है Acura RDX. Looks pretty cool. What do you think? This is the best sound system. Yeah, that's Best sound system, okay. Looks pretty cool. Is the leather seats? yeah. चलो यार उसको भी देखते हैं, बताता हूँ. ये वाला है Honda Pilot Trail Sport. ये भी अच्छा लग रहा है यार. आई लव द कलर. बताएं आप लोग कौन सी वाली लेनी चाहिए या कौन सी मैं लूँगा. That's good. So, Type R. यार ये है Honda Accord 2024. ये है Honda Civic, सारी 2024. ये है Civic Sport Honda. This is Beast. ये है Type R 55,000 की है भाई. ये रेड कलर सीट्स. मुझे ये भी पसंद आ रही है, ये वाली SUV. यार ये बहुत छोटी रहेगी. मेरे पास थी पहले ये वाला मॉडल ब्लैक कलर में, आप लोगों को शायद याद होगा. सो भाई टेस्ट ड्राइव करने जा रहे हैं Honda Accord. तो देखते हैं भाई नई वाली Honda Accord में ऐसी क्या चीज़ है जो मुझे बोलेगी ख़रीद लो. सो वी गो फॉर टेस्ट ड्राइव नाउ. तो कौन सी वाली गाड़ी ली होगी भाई. ये ऑप्शन है सारे, इजी कर दिया मैंने ऑप्शन. आपको बता देना ये वाली है कि कौन सी वाली है.
ये वाली है या ये वाली है या ये वाली है या वो लाल वाली है या वो ब्लैक वाली है। सो यार फाइनली गाड़ी ख़रीद ली है, एवरीथिंग इज़ गुड टू गो। तो बताऊँगा थोड़ी देर में कौन सी गाड़ी ली या अगले वीडियो में बताऊँगा। सो एवरीथिंग वर्क आउट फाइन। सारा दिन लगा, 4-5 शोरूम में गए, but finally we did it. Danish was big help, so it was fun. मज़ा आया काफ़ी। So this is Eddie right here from Honda dealer. Hi guys. The super cool, super nice person, really humble. I had a really good experience with him. Before I worked down here, I go to 4 other different places. Let's not talk about that, but he was super cool. And I strongly suggest most of the family who live around here in the Long Island or any of the area, come down, ask for Eddie, okay? Always Super here. nice guy. Everything was so simple and easy deal. Perfectly fine. Thank you so much for everything, brother. Of course, it was a pleasure. तो ये है गाड़ी जो ले ली है, दानिश लेके जा रहा है। This is it, man. तो यार आज का दिन मैं इस तरह फिनिश करता हूँ। ये गाड़ी लगा दी है दानिश ने पार्क में। Here we go. So this is new Honda Accord 2024. ठीक है, तो इसकी प्राइसेस वगैरह गाड़ी की डिटेल में बाद में तफसील से एक नए व्लॉग में बताया जाएगा। फ़िलहाल हम घर पहुंच चुके हैं, थके हुए हैं, और अब इस वीडियो को, इस व्लॉग को मैं यहीं पर फिनिश करता हूँ। फिर मिलेंगे एक नई जर्नी में, एक नई स्टोरी के साथ। टिल देन, पीस, लव यू ऑल एंड टेक केयर।